जिम सफ़र बनाता है उसको याद रखना चाहिए लारोफा वलाफसोका वला जिदा लफिल हज अपने इस सफ़र में पूरे सफ़र में इब्तिदा से इतहा तक किसी किस्म के गुनाह का मुर्तकिब ना हो किसी से झगड़ा ना करे और कोई ऐसा फिसक और नाफरमानी वाला अमल ना करे कि जो उसके हज को दागदार करता हो उसको इन तमाम आमाल से परहेज़ करना चाहिए याद रखिए दौरान हज हो या दौरान आमरा हो जो शख्स भी बैतुल्ला का सफ़र करता है और आज कल दुनिया में एक आम रूटीन बनी है कि आप बैतुल्ला हराम के सामने जाते हैं अपने साथी को कहते हैं मेरी एक तस्वीर लीजिए आप तस्वीर ले कर भेज रहे हैं वो पब्लिक को सारी को दिखा रहे हैं कि मैं हज करने के लिए आया हूं मेरा रब कहता है मा मिन आप इबादत करने के लिए आए हैं और जब आप इबादत करने के लिए आए हैं जो भी खैर का भलाई का अमल करेंगे अल्लाह उसको जानता है आपने तस्वीर किसको दिखानी है क्यों अपने अमल को दागदार करते हैं क्यों अपने अमल को मुश्तबे बनाते हैं लिहाजा ऐसे किसी भी फेल से अपने आप को बाज रखिए जो रियाकारी के जुमरे में और गुनाह के जुमरे में आता हो और दूसरी बात हज के लिए जो शख्स ज्याद रखता है और अली अल्लाहु ताला अन्हु हदीस बयान करते हैं रिसाल माफी वाली, वाली वसलम ने फरमाया ममलक जादन और तब लगु इला बिल्ला जो शख्स ज़ाद राह का मालिक हो और ज़ाद राह हम अमूमी तौर पे कहते हैं सफ़री अखराजात और मामल को तय करने के लिए जो आपके पास रुपया पैसा और रकम मौजूद है वो है फरमाया इसके बावजूद वो हज नहीं करता फ़लाँमूत यहन और ऐसे शख्स का अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कोई एतबार नहीं वो यहूदी हो के मरे या ईसाई होके मरे क्यों वली कभी यक़ूल के अल्ला रब्लमीन फ़रमाते हैं वलिलतीनत सबी अल्लाह के लिए लोगों पर फ़र्ज़ है बैतुल्ल का हज करना जो शख्स उसके रास्ते की इस्तात रखता है और ज़्यादा राह के हवाले से सुन लीजिए कुरान करीब में यही शुर बकरा की एक सौ नंबर आयत में अल्लाह फरमाते हैं वीआनिया आपने इस सफ़र हज में ज़्यादा रा रखना है ये मटीरियली मादी तौर पर रुपया पैसे का नाम है लेकिन हकीकत में इस सफ़र का ज़्यादे रा अल्लाह का डर खौफ और तकवा है अगर इस सफ़र के बावजूद हमारे दिल में अल्लाह का खौफ नहीं आया अल्लाह का डर नहीं आया इबादत में लाहीयत नहीं आई और इबादत का शौक़ और तमा पैदा नहीं हुई तो हमें अपने उस सफ़र पे भी और नीयत पे भी गौर करना चाहिए कि कमी कहाँ पे रह गई है क्योंकि इबादत का करक्स और मुरक्का यही है कि आपने तक्वा इख्तियार करना है अल्लाह का डर पैदा करना है गुनाहों से बचना है अल्लाह की नाफ़रमानी से बचना है अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम की नाफरमानी से बचना है